एक्सक्यूज मी। Sorry, I have a boyfriend. अरे हेलो, एक्सक्यूज मी। I told you ना, I have a boyfriend. अरे लेकिन मेरी अरे आपको समझ नहीं आता? मैंने कहा I have a boyfriend. लेकिन मेरी बात तो सुनो। बड़े बदतमीज हो। मैंने कहा I have a boyfriend. Such a loser. अरे लेकिन मेरी माँ, मैं ये कह रहा हूँ कि तुम्हारी गाड़ी का टायर पंक्चर्ड है। Can you please help me? यहाँ पर और कोई भी नहीं है। अच्छा, सॉरी, आई हैव अ गर्लफ्रेंड।